भारतीय खानपान में अजवाइन का प्रयोग सदियों से होता आया है। आयुर्वेद के अनुसार अजवाइन पाचन को दुरुस्त रखती है। यह कफ, पेट तथा छाती का दर्द और कृमि रोग में फायदेमंद होती है। साथ ही हिचकी, जी मचलाना, डकार, बदहजमी, मूत्र का रुकना और पथरी आदि बीमारी में भी लाभप्रद होती है। आयुर्वेद के अनुसार अजवाइन पाचक, रुचिकारक, तीक्ष्ण, गर्म, चटपटी, कड़वी और पित्तवर्धक होती है। पाचक औषधियों में इसका बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। अकेली अजवाइन ही सैकड़ों प्रकार के अन्न को पचाने वाली होती है। आइए हम आपको अजवाइन के स्वास्थ्य लाभ के बारे में जानकारी देते हैं। खांसी होने पर अजवाइन के रस में 2 चुटकी काला नमक मिलाकर उसका सेवन करें और उसके बाद गर्म पानी पी लें। इससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। आप काली खांसी से परेशान हैं तो जंगली अजवाइन के रुपए को सिरका और शहद के साथ मिलाकर दिन में 2 से 3 बार 1-1 चम्मच सेवन करें, राहत मिलेगी। सर्दी जुकाम में बंद नाक या सर्दी जुकाम होने पर अजवाइन को कूटकर महीन कपड़े में बांधकर सूंघें। सर्दी में ठंड लगने पर थोड़ी सी अजवाइन को अच्छी तरह चबाएं और चबाने के बाद पानी के साथ निगलें। ठंड से राहत मिलेगी। पेट खराब होने पर अजवाइन को चबाकर खाएं और 1 कप गर्म पानी पिएं। पेट में कीड़े हैं तो काले नमक के साथ अजवाइन खाएं। लीवर की परेशानी है तो 3 ग्राम अजवाइन और आधा ग्राम नमक भोजन के बाद लेने से काफी लाभ होगा। पाचन तंत्र में किसी भी तरह की गड़बड़ी होने पर मठे के साथ अजवाइन लें, आराम मिलेगा। वजन कम करें। अजवाइन मोटापे कम करने में भी उपयोगी होती है। रात में 1 चम्मच अजवाइन को 1 गिलास पानी में भिगो दें। सुबह छानकर 1 चम्मच शहद के साथ मिलाकर पीने से लाभ होता है। इसके नियमित सेवन से मोटापा कम होता है। मसूड़ों में सूजन होने पर अजवाइन के तेल की कुछ बूंदों को गुनगुने पानी में डालकर कुल्ला करने से सूजन कम होती है। सरसों के तेल में अजवाइन डालकर गर्म करें। इससे जोड़ों की मालिश करने पर दर्द से आराम मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।